الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فرمایا کہ رنگون سے ایک صاحب کا خط آیا ہے لکھا ہے کہ دیوبند سے فلاں مولوی صاحب تشریف لائے ہوئے ہیں جن سے لوگوں کو بے حد نفع ہوا اور نفع ہونے کی وجہ یہ لکھی ہے کہ انہوں نے کسی سے کچھ لیا نہیں لوگ خلوص اور محبت سے خدمت کرنا چاہتے تھے لیکن قبول نہیں کیا اس سے لوگوں پر زیادہ اثر ہوا ماشاءاللہ اگر سب علماء ایسے ہی ہو جائیں تو لوگوں کے قلوب میں دین اور اہل دین کی کس قدر عظمت اور محبت پیدا ہو جائے یہ وہ صاحب لکھ رہے ہیں جنہوں نے خط لکھا ہے ابھی مولانا تھانوی کی بات شروع نہیں ہوئی معلوم ہوا جو شخص خدمت کرنا چاہتا ہے صاف جواب دے دیتے کہ مجھ کو اللہ نے بقدر ضرورت دیا ہے اگر تم لوگوں کا جی چاہے تو مدرسہ دیوبند میں بھیج دو لکھا ہے کہ قریب 6,500 روپے مدرسے کے لیے ہو گیا فرمایا کہ اگر استغنا خلوص سے ہو اس کا قلوب پر ضرور اثر ہوتا ہے جی چاہتا ہے کہ تمام اہل علم اسی شان کے ہوں مگر یہ بات اس وقت اہل علم میں ہے نہیں ہے افسوس کی بات اچھا جی یہ نام نہیں لکھا یہاں پر فلاں مولوی صاحب تشریف لائے ہوئے ہیں جو یہ ہے لیکن جب میں نے یہ پڑھا ہے ابھی تو میرا خیال ہے کہ اس سے مراد حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ ہیں وہ اسفار فرماتے تھے اور سفر میں بھی جاتے تھے مدرسہ بھی پڑھاتے تھے مدرسے میں ظاہر ہے کہ ان کی تو یہاں نام نہیں ہے لیکن میں نے سنا ہوا ہے کہ یہ غالباً جو ذکر ہے یہ حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کا ہے کہ انہی کے اندر اللہ نے یہ صفت رکھی تھی اور اس میں کوئی شک نہیں کہ حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ شیخ العرب والعجم جن کا تقویٰ مشہور ہے عام طور پہ سیاست میں مولوی اگر آ جائیں تو ان کا تقویٰ قائم نہیں رہتا ہم بھی اسی میں شریک ہیں یعنی میں اور علماء ظاہر ہے کہ سیاست اگرچہ سیاست شجر ممنوعہ نہیں ہے جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ سیاست علماء کا کام نہیں ہے مولویوں کا کام نہیں ہے وہ غلط سمجھتے ہیں سیاست جو ہے وہ بھی ظاہر ہے کہ دین اور شریعت اور اسلام کا حصہ ہے تو سیاست کو کہہ دیتے ہیں کہ جی مولویوں کا کیا کام لیکن علماء کا کام بھی اس لیے کہ یہ بھی شعبہ شامل ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اور حیات میں سیاسی امور تو یہ لوگوں کی غلط فہمی ہے غلط فہمی نہیں ہے بلکہ بلا وجہ کی ایک دماغ میں بھس بھرا ہوا ہے کہ عالم اور مولوی کے شایع نشان نہیں ہے سیاست حالانکہ بالکل غلط ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ سیاست تو دنیا داروں کا کام ہے تاجروں کا کام ہے وکیلوں کا ہے ڈاکٹروں کا ہے مولویوں کا نہیں ہے یہ غلط ہے مولوی بھی سیاست میں حصہ لے سکتے ہیں اور لیتے رہے ہیں ہر دور میں ہر زمانے میں اصل بات جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ دیکھا جائے کہ سیاست
कौन सी सियासत? तो अगर सियासत अच्छी सियासत है बज़ाहिर और अच्छे मकसद के लिए आप उसमें शामिल हों तो उसमें तो कोई हर्ज नहीं है, उसमें तो अवाम जो चाहें कहते रहें, लेकिन शरीयत का एतराज़ नहीं है उस पर, उस सियासत पर। लेकिन अगर सियासत ही ख़राब हो, गंदी हो, जलील सियासत हो, जैसा कि पाकिस्तान की सियासत उंगली रख के तो हम नहीं कह सकते कि कहाँ से जलील है और कहाँ से ख़राब है, है ख़राब। आजकल की सियासत जो है बस पैसे बटोरने का नाम है, पैसा जमा करो, अपनी तिजोरियाँ भर लो, अपने ख़ानदान के लोगों को सियासत में जमा दो, ये मकसद है सियासत का। आजकल जो पाकिस्तान में जो सियासत है, पाकिस्तान एक इस्लामी मुल्क है, इस्लामी जमहूरिया है, हमारे बुज़ुर्गों ने जिन्होंने मुस्लिम लीग की हिमायत की, मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह और हज़रत मौलाना शब्बीर अहमद उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह समेत बड़े बड़े उलमा ने पाकिस्तान की तहरीक की हिमायत की और पाकिस्तान बना भी इसी वजह से। अगर उलमा कायदे आज़म का साथ ना देते तो पाकिस्तान शायद ना बनता, लोग आते ही नहीं उनकी तरफ। ज़ाहिर है कि मुसलमान हर दौर में उलमा से मोहब्बत रखते हैं, उलमा के साथ ताल्लुक़ रखते हैं, तो उस दौर में भी उलमा की बहुत अज़मत थी। तो अगर कायदे आज़म का साथ मौलाना अशरफ अली थानवी ना देते, मौलाना शब्बीर अहमद साहब और दीगर उलमा बड़े बड़े, बरेलवी भी शामिल हैं उसमें, शिया भी शामिल हैं, अहले हदीस भी शामिल हैं, उलमा मौलवी मौदूदी साहब के अलावा, मौदूदी साहब ने हिमायत नहीं की पाकिस्तान की, मौलाना मौदूदी मैं उन्हें कह रहा हूँ, चलो थोड़ा सा उनका इकराम कर लिया जाए, उन्होंने पाकिस्तान की हिमायत नहीं की, वो एक अलग ही उनका मसलक है, वो न देवबंदी हैं न बरेलवी हैं, अहले हदीस होंगे थोड़े बहुत। तो कभी भी पाकिस्तान न बनता, क्योंकि एक बहुत बड़ी तादाद थी उलमाए देवबंद की जिन्होंने पाकिस्तान के क़याम की मुखालफत की और पाकिस्तान के हक़ में वो नहीं थे, और वो उनका वो नफसानियत पर ये उन्होंने बात नहीं की, ये भी उनका एक शरीयत के ऊपर उनका ये इस्तदलाल था जो भी था, और उलमा ने भी मुखालफत की होगी वो मुझे नहीं मालूम, हमने सुनी नहीं। अगर किसी के पास हकाइक हों कि बरेलवियों ने भी की है पाकिस्तान की मुखालफत तो की होगी, लेकिन हाँ ज़्यादातर ज़ाहिर व बाहिर जो है वो उलमा देवबंद का ही ज़िक्र है कि उन्होंने मुखालफत की, जिसमें हज़रत मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह, मौलाना हिफ्ज़ुर्रहमान सेवहारवी और दीगर जो भी हैं। तो लेकिन बहरहाल पाकिस्तान बन गया अल्हम्दुलिल्लाह, आज भी क़ायम है और अब तो इसकी हकीकत भी सामने आ गई कि पाकिस्तान सही बना था। लेकिन इस नेमत खुदादाद पाकिस्तान में सियासत अच्छी नहीं है, सियासत बड़ी गंदी है यहाँ की, अरब अमारात वगैरह में तो सियासत है ही नहीं, वो तो अपने कारोबार में मस्त हैं और जो उनको अय्याशी वगैरह करनी होती है उसमें बस पैसे से उनका सारा काम चल रहा है। पाकिस्तान में सियासत जो है वो एक गंदी हो चुकी है और 50 साल तो हो गए इसके गंदे हुए हुए, 50 साल 40 साल से तो मैं भी देख रहा हूँ जो गंदगी है सियासत में। तो खैर पाकिस्तान की सियासत में इसमें कोई शक नहीं कि जो मौलवी जो आलिम आता है
उसका तकवा जो है वो बहुत मुश्किल हो जाता है कायम रखना। हज़रत मौलाना मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमतुल्लाह अलैह, ये जामियतुर रशीद के बानी मबानी सरपरस्त, वो भी सियासत के मुखालिफ थे। हमारे वालिद साहब को मशवरा देते थे कि आप सियासत और मदरसे का एहतमाम साथ नहीं चल सकता। ये मौजूद है मेरे सामने, ये बात कही थी उन्होंने सन 80 में। तो मुफ्ती रशीद साहब भी सियासत को अच्छा नहीं समझते। तो मेरा मतलब ये है कि आज भी लोग जो सियासत को अच्छा नहीं समझते, वो इसमें जो गंदगी शामिल हो गई है, मौरूसियत, दौलत, और जो जितना बड़ा बदमाश है वो उतना ही बड़ा सियासतदान है। तो मैं तो इसीलिए सियासतदान का लफ्ज़ इस्तेमाल करता भी नहीं। सियासतदान में तो इकराम है, दान, दानिस्तन के माना जानना, और जानना जो है ये बहरहाल एक वस्फ है, अच्छा वस्फ है भाई। जानना जिसको कहते हैं ना, तुम लोग इल्म दीन क्यों पढ़ रहे हो? ताकि शरीयत के मसाइल जानने लगो, यही मकसद है। और क्या मकसद है? घर बार छोड़ के आए हो, वालदा को, बहनों को, भाइयों को, किसका जी चाहता है अपने बहन भाइयों को छोड़ने का? लेकिन जो भी आए हुए हैं, अपने घर को छोड़ के जो तलबा मदरसों में निकले हुए हैं, वो सब वो अल्लाह के रास्ते के मुजाहिद हैं, और उनकी बड़ी फजीलतें आई हैं। फरिश्ते पर बिछाते हैं और उनके लिए दुआएं होती हैं, समंदर की मछलियां दुआएं करती हैं, बशर्ते के वो तालिबे इल्म बन के इल्म हासिल करे, यहाँ पे और कोई हरकतें ना करे। सिर्फ ये ना समझे कि बस हम तो खाने के लिए आए, हमें जगह मिल जाए, बस सर्दी से बचाव हो जाए, गर्मी हो तो पंखे चला लो। अल्लाह ही जानता है सबकी नियतें। तो लेकिन तालिब इल्म काबिल एहतराम है। तो इल्म के माना जानना, और दानिस्तन फारसी में भी जानने के माना में है, जान पहचान, यानी जान किसी चीज़ का इल्म होना। तो सियासतदान का मतलब सियासत जानने वाला। तो सियासत जानने वाला तो बड़ा, मतलब ये कि एक अच्छी खूबी है, अच्छा वस्फ है। तो मैं इसीलिए पाकिस्तान के सियासत वालों को सियासतदान नहीं कहता, बल्कि मैं कहता हूँ सियासतबाज, सियासत से खेलने वाले। सियासतदान मोहतरम है, सियासतबाज जो हैं वो दायरे के मोहतरम नहीं हैं। सियासतबाज ऐसी बात है जैसे कोई कहे जी कबूतरबाज और पता नहीं कौन कौन से बाज। दिमागों में अगर जाओ, घुस जाओ तो पता नहीं बड़े बड़े बाज निकलेंगे, किसके जहन में कौन कौन से बाज बैठे हुए हैं। तो सियासतबाज के माना है सियासत से खेलने वाले, और सियासत खेल नहीं है, ये एक खाना है इस्लाम में, शरीयत में। शरीयत इस्लामिया सियासत के ख़िलाफ़ नहीं है। और जो हमारे पाकिस्तानी भाई मौलवियों के सियासत में आने के ख़िलाफ़ हैं, वो इसलिए ख़िलाफ़ नहीं है कि वो ये समझते हों कि मौलवियों को तो सियासत आती नहीं। मौलवियों को तो इतनी सियासत आती है कि अब तो बड़ी बड़ी जमातें जो हैं वो मौलवियों के नीचे आ गईं, मौलवी के मोहताज हो गए। तहरीकें चलानी हैं, धरने देने हैं, रैलियां निकालनी हैं। मौलाना फजलुर्रहमान साहब को अल्लाह ने ये इज़्ज़त दी है, बहरहाल अल्लाह ताला उनको इस इज़्ज़त को कायम रखे, और उनके ज़रिए से दीन और शरीयत की नशत सानिया और इस्लाम की नशत सानिया का काम ले ले। बहरहाल इससे बहस नहीं कि वो उनकी सियासत से किसे इख्तलाफ़ है किसे नहीं है, लेकिन इतना ज़रूर वक्त ने दिखा दिया कि आज सारे के सारे जितने भी
मिस्टर सियासतदान है, मिस्टर सियासतबाज, वो सब मौलाना फजलुर्रहमान के मोहताज हैं ज़्यादातर। और जो सियासतबाज डरे हुए हैं इमरान खान पीटीआई वाले, वो भी मौलाना फजलुर्रहमान से डरे हुए हैं, न वो जरदारी साहब से डरते हैं और न वो नवाज शरीफ से डरते हैं, है या नहीं? हाँ, तो मेरा मतलब ये है कि हरार अल्लाह ने उनको एक मकाम दिया है, हैसियत दी है, और हम तो समझते हैं कि हमारा सर फख्र से बुलंद हो जाता है कि चलो भाई सियासत बाज़ों से हट के एक अच्छा मुनासिब सियासतदान। मैं ये बता रहा हूँ कि सियासत कोई शजर ममनुआ नहीं है, मना नहीं किया इस्लाम ने, शरीयत ने। सियासत हमेशा दीन और शरीयत का हिस्सा रही है और आना चाहिए। जब सियासत में अच्छे लोग नहीं आएंगे तो जाहिर है कि खाना खाली रहा देवमी गिरत, जब घर खाली होगा कोई आएगा नहीं तो जिन्नात और भूत आ जाएंगे। तो इसलिए सियासत में आना चाहिए, लेकिन पाकिस्तान की सियासत जो है वो पैसे के बग़ैर नहीं चलती। मेरा अपना ये तज़िया है, मेरा अपना, कि सेनेट में मैं रहा 3.5 साल, बिल्कुल नाकाम और बेकार और बिल्कुल ही वो फुसफुसा सेनेटर। वजह उसकी ये है कि सेनेट में दो ही लोग चमक सकते हैं, या तो उनका किरदार बड़ा मजबूत है, मतलब ये कि मैंने ये बात वैसे ही अपने निजी महफिलों में की है, कोई स्टेटमेंट जारी नहीं किया, अब ये स्टेटमेंट भी बन रहा है कि सेनेट में वो लोग कामयाब हैं कि जिनके पास पहले से भी बड़ी दौलत है, पीछे बहुत बड़े दौलतमंद हैं, दौलत की बुनियाद पे वो सेनेट में कामयाब रहते हैं। ये बात जहन में रखें आप, मेरे पास तो नहीं थी दौलत, ना उस वक्त थी ना अब है, मैंने सेनेट में भी कुछ नहीं बनाया, और बनाता भी तो वो कितने महीने चलता। और दूसरा वो शख्स कामयाब है सेनेट में, बिल्कुल मैं जो बात समझी थी मैं वही कह रहा हूँ, जो गुंडा हो, बदमाश हो, लोफर हो, इज्जत उतारने का माहिर हो और गालियाँ देने का मशाक हो, बहुत ही बेहतरीन गालियाँ दे सकता हो, बेहया हो, बेगैरत हो, ये मेरे जुमले रिकॉर्ड हो रहे हैं, कोई कहे जी आपने तो हमें गाली दे दी, मैंने तो नहीं किसी को गाली दी, मैं तो ये बता रहा हूँ कि इस रास्ते में ये दो अफराद कामयाब हैं। तो मैं ये भी नहीं हूँ, न मुझे गालियाँ देनी आती हैं, मैं किसी से इख्तलाफ़ भी नहीं करता, कुछ भी नहीं। बहरहाल मतलब ये है कि पाकिस्तान की सियासत गंदी सियासत है, इसमें कोई शक नहीं, और ये कब से गंदी हुई यह हमें नहीं पता। कोई कहे जी फला वक्त से हुई, फला वक्त हुई है, हुई ज़रूर है। हमारे जो भाई, हमारे नमाजी, हमारे चंदा देने वाले अच्छे लोग हैं, नेक दीनदार लोग हैं, ताजिर तबका, मेमन भी हैं, दिल्ली सौदागर बिरादरी के भी हैं, चिन्योट के भी हैं, और साहब ये दुकानदार भी हैं जो हमारे आसपास होते हैं, ये कारोबार कर रहे हैं। इनको बहुत तकलीफ़ होती है कि जब कोई आलिम मौलवी सियासत में आ जाए, जैसे हमारे लिए बस हम सियासत में क्या आते हैं, चंदा मुतासिर होता है, देते नहीं लोग। यानी ये बात हकीकत है कि बाकायदा चंदा रोक लेते हैं, कहते हैं अरे साहब वो तो सियासत में आ गए। अबे तो सियासत में आ गए, किसी के घर में तो नहीं घुस गए कि जी औरतें बैठी हुई थी, नहा धो के वहाँ घुस गए, भाई सियासत में आ गए, पूछो तो क्यों आए, ये पूछते नहीं, बस चंदा देना बंद कर दिया,
उसकी वजह से मौलाना अब्दुल अलीम साहब परेशान हैं, ज़ाहिर है इन समीत सब परेशान हैं, तनख्वाह तो लेनी है। तो मैं तो ये बातें वो बता रहा हूँ, और यह फिर मौलवी इतना पैसा रख ले अपने पास, ये मदरसा भी चलाए सियासत भी चलाए, तो मैं तो कम से कम ऐसा नहीं हूँ, ना मेरे वालिद ऐसे थे। जब मेरे वालिद सियासत में थे तब भी मदरसा मुतासिर था, चंदा नहीं आता था। टंडुवाला यार का मदरसा, उसमें तनख्वाहें नहीं मिलती थी, यही परेशानियाँ रहती थी। मैं 30 साल तक सियासत में नहीं आया, कितने 30 साल नहीं आया सियासत में। मुझे कोई दिलचस्पी नहीं थी, मुझे कोई मुनासबत ही नहीं थी। मैं देख चुका था कि मेरे वालिद साहब के साथ क्या सलूक हुआ है, और हम लोगों के साथ मौलाना अशरफ अली थानवी के साथ बहुत बदसलूकी हुई। जब उन्होंने कायदे आज़म की हिमायत कर दी तो उनके साथ भी बहुत बुरा सलूक हुआ। मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह, फिर मेरे वालिद साहब के साथ और भी दीगर हजरात के साथ भी हुआ। वो भाई ज़ाहिर है ड्रोन हमला जिसके घर पे गिरेगा वो तो कह सकता है जी मेरे घर में गिरा है, अब गिरा तो कहीं और भी होगा वो लोग जानते हैं। तो मैं इस चीज़ को देखते हुए, मेरी तबीयत में ही नहीं था कि मैं सियासत में आऊँ, मुझे कोई मुनासबत नहीं थी, मुझे कोई दिलचस्पी नहीं थी। अल्हम्दुलिल्लाह ये बड़ी मस्जिद मिल गई, काम हो रहा था कर रहे, लेकिन बिलआख़िर मुझे आना पड़ा। मैं पहले भी कह चुका हूँ, हम मजबूर होते हैं कि हम सियासत में आएं। क्यों, मैं इसकी मोटी सी दलील देता हूँ। आज से 40 साल पहले, 45 साल पहले, चलो न फैक्ट्री में गार्ड खड़े होते थे गार्ड, न दफ्तरों में, न बैंकों में, न कहीं गार्ड जो हैं क्या काबिल एहतराम होते हैं? बस ठीक है, वो इंसान है, वो बेचारे अपनी जान हथेली पे रख के गार्ड बनते हैं। और नहीं तो गार्ड क्या तुम ये समझते हो याशी के लिए बनते हैं? भाई कितने बेचारे गार्ड भी शहीद हो जाते हैं। गार्ड जो हैं न मस्जिदों में थे, न जो मजहबी जो वो हैं गोया इमारतें उन पे, कहीं भी, सिर्फ पाकिस्तान की मैं एक बात कर रहा हूँ, गार्ड का कोई वजूद ही नहीं था, कोई तसव्वुर ही नहीं था। बग़ैर गार्ड के काम हो रहे थे सारे। क्यों? क्योंकि अमन और सुकून के हालात थे। जब अमन और सुकून बिगड़ गया तो गार्ड रखे, हमने भी अभी रखे थे गार्ड। 35-32-33 हज़ार रुपए एक गार्ड के देने पड़ते हैं, 35 समझ लो, एक गार्ड के 35 हज़ार, 2 के 70 हज़ार, और 4 के जो हैं 70-70 कितने हुए, 1,40,000, 1,40,000 4 गार्ड आप रख लें, ये पैसे देने पड़ते हैं। और जो जैसी जगह है उतने ही बड़े गार्ड और उतने ही गार्ड भी ज़्यादा होते हैं। ये दारुल उलूम कुरंगी में जो गार्ड खड़े हैं, अंदर भी बाहर भी उधर भी, ये क्या अकीदत में गार्ड बने हुए हैं कि जी हमें अकीदत है हजरत से? वो कहेंगे भाई अकीदत तो गई है तेल लेने, हमें अपना घर चलाना है। भाई गार्ड को तनख्वाह दोगे या नहीं? गार्ड को तनख्वाह चाहिए, मदरसे वाले तनख्वाह कहाँ से लाएंगे? वहाँ से लाएंगे, मोदी से, अमेरिका से लाएंगे, मदरसे ही से लाएंगे। तो मदरसे में चंदा नहीं होगा तो गार्ड कहाँ से रखें? मेरा मतलब ये है, मैं ये एक दलील दे रहा हूँ आपको, मेरे पास इल्मी बयान नहीं होता मेरा, लेकिन जो होता है वो होता काम का है। जब गार्ड नहीं थे 40 साल पहले, तुम पैदा भी नहीं हुए थे उस वक्त, मैं तो हो गया था पैदा,
उस वक्त कोई गार्ड नहीं था, न दफ्तरों में, न फैक्ट्रियों में, न दुकानों में, न बैंकों में, न कराची एयरपोर्ट पे, न रेलवे में, कहीं गार्ड होता ही नहीं था। फिर गार्ड क्यों आए? इसका मोटा सा जवाब यही है कि जी जब हालात ख़राब हो गए, अगर तुमने गर्दन ना हिलाई तो मैं सब समझ लूँगा कि तुम बरेलवी हो सारे। बात सही है या नहीं? मेरा मतलब यह है कि जब गार्ड नहीं थे, नहीं होते थे, ज़रूरत ही नहीं थी, वो वक्त था कि जब अमन और सुकून का वक्त था, जानें महफूज थी, माल महफूज से, अदब एहतराम था और बहरहाल एक अच्छा माहौल था। जब माहौल ख़राब हुआ, अमन बिगड़ गया, तो आप देखेंगे गार्ड भी बढ़ते चले गए, गार्ड आ गए। अब कोई पूछे जी गार्ड पहले तो होते नहीं थे, तो यही कहा जाएगा ना कि भाई अब हालात ही ऐसे ख़राब हो गए, उलमा की बिचारों की जान के दुश्मन है, कैसे बड़े बड़े उलमा शहीद हो गए और बाहर निकल के भी शहीद हुए, अंदर मदरसों में भी शहीद कर दिया, मस्जिदों में जाके शहीद, तो अब गार्ड की ज़रूरत पड़ गई। तो अब मैं ये बात समझाना चाह रहा हूँ कि ये जब मुझे सियासत से दिलचस्पी थी नहीं 30 साल तक, 30 साल का मतलब ये है, 1980 में मेरे वालिद का इंतकाल हुआ, 1980 में 90 10 साल और 2010 ये मतलब 80 और गोया 80 में हुआ, तो 80 के बाद 90 आया। अबे भाई 90 आया है नहीं, 1990 10 साल हो गए, फिर 2000 आ गए तो कितने हुए 20। 2000 तक मैं जलेबियां खिलाऊंगा मुफ्ती समीउल्लाह की जेब से, कोई साबित कर दे कि मौलाना सियासत में 2000 तक, 2001 2002 और ये सब कुछ मैं हुई नहीं सियासत में, तकरीबन मैं 30 साल तक सियासत में नहीं रहा, मुझे कोई दिलचस्पी नहीं थी। मुझे तो ख़त्म नबूवत का सरपरस बना रहे थे हज़रत मौलाना सलीमुल्लाह खान साहब, सब कह दो रहमतुल्लाह अलैह, सवाद आज़म का वो बना रहे थे सरपरस्त। मैंने हज़रत से माजरत कर ली कि नहीं हज़रत मैं इस काबिल नहीं हूँ, ये आज से 30 साल इसे भी हो गए या जो भी हो गए, बहरहाल ये जामियत शामिया उस वक्त नहीं बना था, उस वक्त की बात है ये, मैंने माजरत कर ली। वरना इतनी ज़बरदस्त चीज़ मिल रही थी ख़त्म नबूवत, ख़त्म नबूवत की वजह से तो लोगों को गाड़ियाँ मिल गईं, पिजारो जिनके पास साइकिल नहीं थी, और बड़ी बड़ी दौलतें आ गईं, पैसा आ गया, माल आ गया, और सब तुम लोग ऐसे ही रह गए बस जान देने के लिए। मतलब ये कि मैंने सरपरस्ती नहीं कबूल की, हज़रत मौलाना सलीमुल्लाह साहब रहमतुल्लाह अलैह मुझे देना चाहते थे सरपरस्त। 1984 की बात है, 1984-86 की होगी, मैंने नहीं ली, मुझे मुनासबत नहीं थी। तो जिसे दीनी और मजहबी सियासत और या मजहबी तंजीमों से मुनासबत ना हो, उसे सियासत से क्यों दिलचस्पी होगी? MQM है, पीपल्स पार्टी है, मुस्लिम लीग नून है, PTI है, ये तो उनसे भी गए गुजरे हैं सारे के सारे, मैं नहीं आया, मुनासबत नहीं। फिर आ गया, अब क्या जी मौलाना पता नहीं क्यों आ गए से, अबे तो गार्ड क्यों आ गए? जब गार्डों की ज़रूरत पड़ी गार्ड रख लिए, उनके लिए पैसा ला रहे हैं, उनकी तनख्वाहें दे, तो यहाँ तो बात समझ में आती। अब मौलाना जो सियासत को पसंद ही नहीं करते थे, अब वो आ गए, अब एतराज़ात, चंदा बंद करो भाई, चंदा नहीं जाएगा, मौलाना तो सियासत में आ गए। मेरा मतलब ये है कि ये हमारे भाइयों का जो जहन ख़राब होता है ना, ये अफसोसनाक बात है। हम ये देखें कि हमारी ज़रूरत क्या है सियासत में, या हम ये देखें कि लोगों को क्या पसंद है? लोगों का तो कुछ भी नहीं पता, बाकी देने वाले अब भी देते हैं, मैं उन्हें सलाम करता हूँ,
उनके हक़ में दुआ करता हूँ। आज भी जो जामे एहतशामिया और थानवी मस्जिद को चंदा देते हैं, मर्द भी औरतें भी, अल्लाह ताला उनको जन्नत के आला मकामात अता फरमाए, कह दो आमीन। हमारे दिल में उनकी कदर है और अल्हम्दुलिल्लाह। मेरा सिर्फ कहने का मकसद यह है कि सियासत शजर ममनुआ नहीं है। हाँ, पाकिस्तान की सियासत जो है वो वाकईतन एक गंदी, गलीज, ख़राब, बिल्कुल मुताफ़िन सियासत है, इसमें कोई शक नहीं। तो मिस्टर तो फिर भी चल जाते हैं क्योंकि गैरत और हया की उनके पास कमी होती है। मौलवियों के पास तो गैरत है, सारे मौलवी नहीं चमकते, बस एक दो चमक गए, बाकी तो सारे के सारे जो हैं ऐसे ही रहते हैं। उनकी जो वो है गीली मोमबत्ती जलती नहीं। माचिस की डिबिया भीग जाए पानी में, फिर जला के दिखाओ। तो और मौलवी ऐसे हैं जैसे माचिस की डिबिया पानी में डूब गई, भीग गई, जिनकी जल गई। मेरा सिर्फ कहने का मकसद ये है कि यहाँ पर जो एक ज़िक्र आया वो हज़रत मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह का, अगरचे नाम नहीं है, ये मैं जानता हूँ तकरीबन कि ये हज़रत की तरफ इशारा है। हज़रत की शान ये थी, हिंदुस्तान की सियासत में रहते हुए उन्होंने तक्वा का आला उन्होंने किरदार पेश किया और अपना मुजाहरा, यानी सियासत में तक्वा ख़त्म हो जाता है बज़ाहिर। मुफ्ती रशीद साहब ने तो बहुत सख्त जुमले लिखे हैं मौलवियों के बारे में जो सियासत में है। वो रिसाला अगर आप लोगों ने पढ़ा हो, आप पढ़ते ही नहीं, इसलिए ये मुझसे मुनासबत नहीं है। जब मुनासबत नहीं है तो पढ़ते नहीं तो पता ही नहीं कि मैं क्या झक मार रहा हूँ। मुफ्ती रशीद साहब की बात मैंने बिलावजह तो नहीं लिख दी। मुफ्ती रशीद साहब ने लिखा है ये मौलवियों का जो सियासत में अमल दखल है उनके बारे में लिखा है। मेरी वो रिसाला इतना सा है, उठा के पढ़ लो, इतने में मतबख से खाना आएगा, रिसाला भी पढ़ लोगे, इतना मुख्तसर सा है। तो मेरा मतलब ये है कि इस सियासत में वाकईतन गंदगी बहुत है, मौलवियों का इसमें काम। लेकिन अगर सारे मौलवी अलग हो जाएं तो भी गलत है, इसलिए कि बहरहाल आप लोग जब शामिल होंगे ना, किरदार का बचाना है असल में। इसके अंदर ये जो बात है ना, ये जो मैं मलफूज पढ़ रहा हूँ, किरदार को बचाना, जो कि आम तौर पे नहीं बचा पाते। हमारे पहले बुज़ुर्ग थे, बचा लेते थे, अब तो नहीं बचा सकते। अब तो जाहिर है कि अब इनके अंदर मुलव्वस होना पड़ता है और करना पड़ता है, क्या करें जी, सियासत इसी का नाम है। तो बहरहाल ये बात मैंने आपको कम समझाई है, उन्हें ज़्यादा समझा रहा हूँ जो सुनेंगे ये जो रिकॉर्डिंग हो रही है। जो ताजिर हजरात जो फलाने, वो कहते हैं जी मौलाना सियासत में क्यों आ गए। अच्छा, मैं पूछ रहा हूँ आप लोगों ने गार्ड क्यों रख लिए, ये मेरा सवाल है। आप कहते हैं मौलवियों का सियासत में क्या काम, मैं कहता हूँ गार्डों का क्या काम फैक्ट्रियों में, बैंकों में, हर जगह। जो जवाब आपका है वही जवाब हमारा है। क्यों भाई मौलाना अब्दुल अलीम साहब, पानी तो पिलवा दो भाई, करबला के एजेंट। तो मेरा मतलब सिर्फ ये है कि बात से बात आ जाती है, मेरा दिमाग जो है खुल नहीं जाता, फट जाता है। खुलना तो फिर भी अदब की चीज़ है, बस ये बातें मैं पेश करूँ। मैं मौलवियों की सियासत के ख़िलाफ़ नहीं हूँ, लेकिन हाँ ये है कि सियासत में आके अपना किरदार, अपना तक्वा, अपनी नमाज़ें और ये सब चीज़ें, इसको बचा लिया तो ये बहुत बड़ी अल्लाह की नेमत होगी। और उसका मज़हर, सबसे बड़ा मज़हर, शायद हमारे सब बुज़ुर्ग इस बात पर मुत्तफिक कि हज़रत मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह की शख्सियत वो थी कि जो सियासत में रहे, उस वक्त की सियासत में
हिंदू साथ थे, ये नेहरू ये गांधी ये लोग साथ थे, तो नेहरू और गांधी जो हैं ये कोई ये थोड़ी हैं कि इस्लाम के शैदाई थे, दायरे हिंदू थे। हिंदुओं के साथ रह के और उनके साथ चल के सियासत में अपनी जमात में जमीयत उलमाए हिंद में उन्होंने अपने तकवा को बचाया, तकवा की हिफाजत फरमाई, अल्लाह ताला उनके दर्जात को बुलंद फरमाए। बस और फिर नहीं है उसके बाद, माफ़ कीजिए, फिर ये कहना जी उनके बेटे उनके पोते सब, अल्लाह ताला बहरहाल काबिल एहतराम है जो बुज़ुर्गों की औलादें हैं ज़ुर्रियतें हैं, लेकिन किसी को ये समझना कि बस ये हजरत की औलाद है, भाई हजरत की औलाद है, और नूह की वो नूह का बेटा किसकी औलाद था भाई, नूह के बेटे से ज़्यादा कोई भी नस्बत हो सकती है, ये तो नबी की औलाद है और आप कह रहे हैं वो हजरत की औलाद है, भाई हजरत की औलाद है हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हुजूर की साहबजादी सी चाहिए थी लेकिन हुजूर ने खुले अल्फाज में फरमा दिया कि या फातिमा उनकुज़ी नफ्सकी मिनन्नार फ़इन्नी ला उग़नी अन्की मिनल्लाही शैया औ कमा क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए फातिमा ये न समझना कि मेरी बेटी हो तो बख्शी जाओगी, अगर आखिरत से बचना है जहन्नम के अज़ाब से तो अपने ईमान और अमल से कोशिश करना, ये है असल बात। लोग कहते हैं आपको पता है हम कौन हैं, हाँ जी कौन है, पीरान पीर के हम ग़ुलाम हैं, अच्छा हुजूर से बड़े थे पीरान पीर हजरत मौलाना शेख अब्दुल क़ादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह, उनका नाम लेके बाद समझते हैं कि अब हमें कुछ ना कहना, तो ये तो ईसाई यहूदियों का मज़हब है, यहूदी कहते हैं कि हमारी रगों में नबियों का खून दौड़ रहा है, हमें अल्लमिया कुछ कह करके तो दिखाएं अल्लमिया नऊज़ु बिल्लाह, ये अंदाज़ है उनका, अल्लमिया की मजाल हमें छेड़ेंगे, ये यहूद का वो है अकीदा आखिरत। और ईसाई कहते हैं कि हमारे तो नबी की इतनी बड़ी कुर्बानी, अल्लमिया को इतना बड़ा चंदा किसी ने नहीं दिया दुनिया में जो हमने दिया है, अपना नबी दे दिया हमने, हालांकि गधे हैं, हजरत ईसा तो आसमानों में ज़िंदा हैं बक़ैद हयात हैं क़ुर्ब क़यामत में आएंगे, वो कह रहे हैं कि हमारे नबी को मार दिया शहीद कर, भाई शहीद हुए ही नहीं वो, इसी पे कहते हैं कि अब अल्लाह मियाँ हमें कुछ नहीं कहेंगे, इतना बड़ा हमने चंदा दिया है। तो हिंदुओं का अलग, हमारा अकीदा यही है कि नहीं हम अपने आमाल का हिसाब देंगे, अच्छे बुरे आमाल का हिसाब होगा, उसी पर जज़ा और सज़ा मिलेगी, ये अकीदा ये अहले ईमान का है, और शख्सियतों की वजह से कुछ नहीं होगा, अगर होता तो हुज़ूर फिर हजरत फातिमा से ये क्यों फरमाते। तो मेरा मतलब ये है कि ये कहना हजरत की औलाद हैं और हम किस गधे की औलाद हैं, हम हमारी तरफ आते हैं तो हजरत की औलाद नहीं, दूसरी तरफ जाते हैं हजरत की औलाद हैं, भाई तो हम किसकी औलाद हैं, ये साहबजादियाँ वगैरह कोई चीज़ नहीं है, साहबजादगी में हदिये मिल सकते हैं, आप आए आप कहेंगे हजरत खाना खा लें, हजरत पानी लस्सी पी लें मई जून में, बस लस्सी मिलेगी हजरत को साहबजादों को, लेकिन साहबजादे अगर सही चल रहे हैं तो सर आँखों पर, नहीं चल रहा है तो ये बुनियाद नहीं है कि जी हजरत के साहबजादे हैं, लोग इस चीज़ की कदर नहीं करते, लोग बहरहाल समझते हैं। तो मेरा कहना सिर्फ ये है कि यहाँ हजरत मदनी रहमतुल्लाह अलैह की जात, हमने सुना है हजरत जाते थे सफ़र में, आप अंदाज़ा लगाइए हजरत तनख्वाह भी लेते थे मदरसे से, लेकिन सफ़र में गए, ये सुनने की बात है, अल्लाह मियाँ हमें भी ऐसी तौफीक दे दे, सफ़र में गए और वहाँ जाके लोग हदिये देना चाह रहे हैं, लोग पैसे हजरत ये ले, हजरत नहीं भाई देना है तो दारुल उलूम देवबंद में मदरसे में भेज दो,
ये होता है, खुद नहीं लिया। ये आला दर्जे का तकवा है या नहीं जावेद? हाँ, ये आला दर्जे का तकवा है कि वहाँ लोग हदिये दे रहे हैं, नहीं ले रहे। बहुत अच्छा, ये भी मैं बता दूँ वरना मैं भी फंस जाऊँगा। लेने में कोई हर्ज भी नहीं है, वरना तुम सब कहोगे हमारी दुकान भी बंद करा दी आपने। अभी तो मिलेंगे तुम्हें चंदे, अभी तो आ जाओ प्लेटफॉर्म पे, अभी गाड़ी तुम्हारी प्लेटफॉर्म नंबर 8 पे खड़ी है। जब 1 पे आएगी वहाँ से मिलेंगे हदिये। अगर कोई आलिम ले लेते हैं तो इसमें कोई हर्ज भी नहीं है, यानी कोई कबाहत नहीं है, ठीक है ले लिया। हाँ, मांगना और नज़र रखना कि हाँ भाई ये लाया है कुछ, ये गलत है। बहुत बड़ी बहस है ये, अगर मैं इसकी बहस में जाऊँ, बहरहाल जो बुज़ुर्गों से सुना है वो सब। लेकिन किसी के माल पे नज़र मत रखो। एक साहब दोस्त किसी के यहाँ ठहरे जाके, सुने आप दोस्त हैं आप, ठहर गए आके 2 दिन 4 दिन जितने दिन भी, उन्होंने देखा कि मेरे मेज़बान का जो वो है अंगूठी बड़ी अच्छी है, मेज़बान की अंगूठी होगी कोई सोने होने की। उसका दिल ललचाया कि यार अंगूठी बड़ी ज़बरदस्त है। अब देखा, ये है माल पे नज़र रखना। मना फरमाया वजमिल इयासा मिम्मा फी अयदिन नास औ कमा قال صلى الله عليه وسلم, लोगों के माल पे नज़र मत रखो। किसका फरमान है? हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। यानी नज़र रखो, ये मुराद नहीं कि आंखें फोड़ लो, अगर नज़र आए बस ठीक है जी। दिल में ये मत लाओ कि यार मैं कोशिश करूँगा ये मुझे मिल जाए। तो वो जो मेहमान ठहरा हुआ था, खाना पीना पूरा मिला है, 4 दिन बाद जब जाने लगा तो कहता है अपने मेज़बान से कि ये आपकी अंगूठी जो है बड़ी अच्छी है, मैं चाह रहा हूँ कि आप मुझे अगर ये दे दें, मैं इसे उंगली में रखूँगा, जब कभी आपकी याद आएगी अंगूठी देख लूँगा मैं, बस फौरन पता चल जाएगा समीउल्लाह ने दिए ये। इसने मुझे एक चादर दी है, नकीरैन को ढकता रहता हूँ मैं कंधे पे जो बैठे हुए। अंगूठी दे दें मुझे, जब आपकी याद आएगी तो मैं देख लिया करूँगा, आपकी याद वो हो जाएगी ताज़ा। वो भी छांकता था मेज़बान, कहने लगा आपको मेरी याद ही तो लानी है ना दिल में। हाँ जी, आप ऐसा करें कि जब कभी मेरी याद आए तो आप यूँ सोच लीजिएगा, मैंने अंगूठी मांगी थी दी नहीं, इससे भी मैं याद आ जाऊँगा। ये भी है लोगों का हाल, नज़र रखते हैं, ये ले लो वो ले लो। हजरत ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है, उन्होंने कहा लो। वो भी ऐसे फ़यादें बना। ये सब बातें अल्लाह मियाँ देख रहे हैं, ये सब तकवा के और उसके ख़िलाफ़ हैं, जो गोए अपनी एक इज़्ज़त नफ्स है। किसी की चीज़ को इस नज़र से मत देखोगे यार मैं इससे मांगूंगा। हाँ, जो चीज़ें हैं मांगने की, चलो इत्र है, इत्र आपने इत्र की शीशी अगर इसको भी लगा दी इसमें कोई रज नहीं, ये सुन्नत भी है। लेकिन इत्र लगाना सुन्नत है, आप यूँ लगा दें। एक साहब ने, मेरी तो ज़िंदगी में बड़े तजर्बे हैं, एक साहब खड़े हो गए गधे की तरह रास्ते में, लोग आ रहे हैं, अब इत्र मला यूँ पूरे उसके, और इत्र भी वो जो नीला पीला, उसके सफ़ेद कपड़े ख़राब हो गए। लोग समझ रहे हैं सालन गिरा के आया है। अब तुम्हें पता भी है सुन्नत किसे कहते हैं? सुन्नत तो ये है कि जी इत्र यहाँ लगा, हाँ जी सीधे हाथ पे लगवा लो भाई, यूँ कर यूँ यूँ मल रहा है, ऐसे रंगरेज आ गया, तो ये गलत है। मुझसे एक दफ़ा गलती हो गई, एक जगह मैं गया अपने वालिद के साथ, वहाँ पे ये बेंगलोर टाउन एक जगह है,
वहाँ वो था जलसा मीलादुन्नबी का, तो ज़िक्रिया कामदार साहब एक हमारे बुज़ुर्ग थे, मेमन थे और बड़े अच्छे, बहरहाल सब जानते हैं, ये मौलाना अब्दुल अलीम भी जानते हैं, तो वो भी बैठे हुए थे, हमारे वालिद की तकरीर होने वाली, मैं भी बैठा हूँ। तो ज़िक्रिया कामदार साहब ने इत्र मुझे दिया, कुछ कहा नहीं, मैंने लगाया और जेब में रख लिया, उन्होंने भी कुछ नहीं कहा। मैंने वालिद साहब से मैंने कहा कि वो ज़िक्रिया कामदार साहब ने इत्र दिया था मुझे, वो मैं रख, वो इत्र भी बड़ा आला। और मान लगे यार तुम भी बेवकूफ़ आदमी, अबे भाई उन्होंने लगाने को दिया होगा तुमने रख लिया। मैंने कहा उन्होंने कुछ कहा ही नहीं था। ये भी है, कोई इत्र की शीशी पकड़ा दे ये मतलब नहीं है जेब में रख लो, भाई लगा के वापस कर दो। तो ये चीज़ें तो ऐसी हैं कि इसमें तो इंसान ख़ुद भी इशार करता है, भाई आप भी ले लें आप भी लगा लें। खैर बात लंबी हो जाएगी, मेरा मतलब ये है कि किसी के माल पे नज़र ना रखी जाए। आम तौर पे ये मौलवियों का जो तबका होता है मुजतमीद, हम देखते हैं बड़े बड़े हमारे मुरीद मोतकिद नमाजी और बस, तो ये ज़्यादातर मौलवी इसी रास्ते से बन गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह भी कह रहा हूँ साथ में, वरना कोई पूछने वाला भी नहीं था। तो इसीलिए जब चीखम दाड़ करनी शुरू कर दें मौलवी तो मोतकिद बनने शुरू हो जाते हैं, जो जितने झाग निकालेगा उतने ही मोतकिद बनेंगे। तो इसलिए ये चीज़ें समझनी चाहिए, ये शरीयत में है, ये तकवा का इससे गोया ताल्लुक़ है कि आप किसी के माल पे नज़र ना रखें किसी से। भाई घर में एक शख्स ने ले हजरत आइए ड्राइंग रूम खोल दिया, तो इसलिए खोला है कि आप नोट करें भाई ये ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है भाई, इसलिए बिठाया उसने कि हाय लगाते फिर उसकी चीज़ों को, पता नहीं कैसे कमाया उसने क्यों। तो ये एक बीमारी है। तो अगर आप कोई हदिया दे रहा है ख़ुद आप ले लें, कोई हर्ज नहीं है, ये मैं गुंजाइश निकाल रहा हूँ। हज़रत मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह की शान ये थी कि वो हदिया भी नहीं लेते थे, जिसने इसरार किया भाई वहाँ भेज दो दारुल उलूम देवबंद भेज दो। ये एक तकवा। दूसरा तकवा सुनो, अगर तुम लोगों ने सुभान अल्लाह ना कहा तो मैं अगली जुमेरात को फिर नहीं आऊँगा। जब मदरसे आए वापस आ गए, जो पैसा मदरसे के लिए लाए थे वो मदरसे में जमा करा दिया। अब जब तनख्वाह आई हजरत की जितनी भी आई, तो हजरत ने लिख के भेज दिया इतने दिन तक मैं मदरसे से गैर हाजिर था, सबक से गैर हाजिर था, ये तनख्वाह मेरे लिए हलाल नहीं है, ये आप वापस ले लें, ये मुझे दे दें। कहो सुभान अल्लाह, ये है तकवा। है कोई ऐसा मौलवी इंडिया में और पाकिस्तान में, बांग्लादेश में, अफ़गानिस्तान में? अफ़गानिस्तान के तालिबान जो हैं वो बहरहाल बहुत ऊंची शान रखते हैं, अल्लाह ताला उन्हें और कुव्वत ताकत अता फरमाए। लेकिन मेरा मतलब ये है कि ये होती है चीज़ कि हजरत ने, हालांकि गए थे सफ़र में तो अपने पैसे कमाने नहीं गए थे, वही मदरसे का ही जिक्र फिक्र के भाई मदरसा है, और आने के बाद मदरसे ने तनख्वाह दी तो उसमें से भी मिन्हा खुद कर ली, हाशिम की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, कटौती मशीन लगी हुई है वहाँ पे। तो इसलिए बहरहाल बस वक्त हो गया, तो मैं ये बता रहा हूँ कि ये हजरत का ही शायद जिक्र है अगरचे नाम नहीं है। तो हमें चाहिए कि हम सियासत में ना आए तो कोई आखिरत में पुरसिश नहीं होगी, और आ जाएं तो फिर अपने आप को तकवा के साथ रखें, फिर भी गलतियां हो जाएं, मरियम नवाज़ बैठ जाएं मेरे करीब आके तो कम से कम एक तस्बीह तो इस्तग़फ़ार की पढ़ लूं। दुआ करें अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमा।